Sukhavatam, good morning. Sit comfortably, any comfortable meditative posture. Either Sukhasana, Vajrasana, Padmasana. Hataliyachin Mudra Vana. Duranasika se lamba aur gehra saans le chhodte hue chant om 3 times together in inhale. Namaskar Mudra, chant prayer, repeat after me. Yogena Chittasya Padena Vaja. Yogena Chittasya Padena Vaja. Malam Sarirasya Chavaidyakena. Malam Sarirasya Chavaidyakena. Yopakarotam pravaram muninam. Yopakarotam pravaram muninam. Patanjalim pranjaliranatosmi. Patanjalim pranjaliranatosmi. Om shanti, shanti, shanti. Hands back, get to hold the right knee to left palm, exhale down. Inhale off and release the hands. Today we go to the practice of some effective breathing practices to prevent the coronavirus. Hum sab jante hain jab कोरोना वायरस हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम पर अटैक करता है, इस तरह से बहुत सारे वीडियोस आया था, आपने सभी जानते होंगे कि वो 4 दिन तक अपने गले में रहता है। इसलिए उसके रिलेटेड काफी ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस है, योगिक प्रैक्टिसेस है हम करेंगे फॉर प्रिवेंशन फॉर कोरोना वायरस। नाउ सिट कंफर्टेबली आइदर सुखासन विद मोर कंफर्टेबल इफ यू आर सिट इन वज्रासन। वज्रासन में बैठिए, हाथों को थाइस रखें, नेक मूवमेंट्स इनहेल, हेड पीछे की ओर लेके जाए, एक्सहेल डाउन, चिन टचेस द चेस्ट, कंटिन्यू 5 राउंड्स इन योर बैक, एक्सहेल डाउन, इनहेल बैक, एक्सहेल डाउन, इनहेल बैक, एक्सहेल डाउन, इनहेल बैक, एक्सहेल डाउन। सर्वाइकल पेन में हेड सामने नहीं झुकाइए, इनहेल एक्सहेल, वंस अगेन इनहेल बैक एक्सहेल डाउन। नाउ इनहेल रिलीज, साइड बेंडिंग, एक्सहेल सांस छोड़ते राइट मुड़िए, लेते हुए सीधा, एक्सहेल लेफ्ट, इनहेल सेंटर, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल, inhale, exhale, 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 inhale,
exhale, inhale, now release. Next practice called rotational movements clockwise, 5 rounds, inhale off, exhale down, inhale off, exhale down, inhale off, exhale down, inhale off, complete this, exhale down. ऊपर की ओर लेते समय सांस लें, नीचे की ओर घुमाते समय सांस छोड़िए 6 बार. After complete round, join the quads, ulta guma. Inhale off, exhale down. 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 Now release the head. To the hands side of the body, for the hands from the elbows, rooted sas, take your tone, inhale up, inhale up, exhale down, one, inhale up, sas le, 5 bar, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, and likewise, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale, now release. Next practice. डॉग ग्रिंग मोर इफेक्टिव प्राणायाम है. डॉग ग्रिंग दोनों हाथों को घुटना के बाद रखिए, जरा सा सामने की ओर झुकिए, जीभ को बाहर निकालें, तेज तेज से सांस बाहर छोड़िए मिनिमम 30 टाइम्स. स्टार्ट एक्सहेलिंग, एक्सहेलेशन टू द माउथ, सक द एब्डोमेन. एक्टिव एंड फोर्सफुल एक्सहेलेशन टू द माउथ. Suck the abdomen in, continue for 30 times, dog breathing. Complete rounds, relax profile in Sasankasana or variation of the Sasankasana. It's called 30 times carry dog breathing, very effective pranayama. Effective breathing practice. Second effective breathing practice. सीधा बैठिए, हाथ को थाइस रखें, जीभ को बाहर स्ट्रेच कीजिए, माउथ से सांस ले और माउथ से सांस छोड़िए मिनिमम 20 टाइम्स. सांस ले और छोड़े. पहला अभ्यास हमने ली, सांस छोड़ रहे थे. सेकेंड अभ्यास से माउथ से सांस ले और माउथ से सांस छोड़िए. नाउ रिलीज. साइलेंस फॉर अ व्हाइल, माउथ बंद. Last the breath. Swas praswas ko samanya avastha mein la.
This practice called rapid breathing. जीभ के अग्रभाग को लोअर लिप और टीथ के बीच रखें. जीभ के अग्रभाग लोअर लिप और टीथ के बीच रखें. कोहनियां घुटना के बाजू रखिए. एक हाथ थंब के हाइट की डिस्टेंस बिटवीन रखिए. फिर हाथ को बराबर पाम्स नीचे की ओर करते हुए पोजीशन रखिए. सामने की ओर देखिए और माउथ से सांस लिए और छोड़िए. कंसेंट्रेट ऑन द चेस्ट रीजन. इसी पोजीशन में माउथ से सांस लें और छोड़ें. नाउ रिलीज रिलैक्स इन शशांक आसन. Slowly back. Next practice called Sima Mudra. Hath ko thighs rakhe. Dono ghutna alag rakhe. Dono ghutna ke beech mein hath ko rakhe unguli andar ki or. Yadi aur kathinai ho to dono hath ko ghutna ke baaju rakhiye. Samne dekhiye. Dono nasika se lamba aur gehra saans le. तेज से सांस माउथ से छोड़िए. जीभ को मैक्सिमम स्ट्रेच बाहर करिए. दोनों आंखें खुला रखिए. दोनों आंखें मध्य भाग एवं मध्य के पर ध्यान करते रुकेंगे. जीभ अंदर ले. Repeat the same once again by producing sound like lying in. Stretch out the tongue as possible as keen. Concentrate in between eyebrows. Take your tongue in, repeat the same one, second by producing sound loudly. Inhale. Jeevandar Lathriya Sarnay Kabali. Slowly back. Next practice called Tiger Stretch. एक हाथ दूरी में घुटना अलग रखें. घुटना से एक हाथ दूरी माप सामने की ओर ले. हथेलियां रखें. घुटना और हथेली ऊपर खड़े रहे पोजीशन. इनहेल थ्रू नोज एक्सहेल थ्रू माउथ फोर्सफुली सब द एब्डोमेन. कंटिन्यू 21 राउंड्स. इनहेल. Slowly back. Release the hands. Now release the legs. Relax for a while in leg stretch position. Keep your legs apart, hands on the back. Relax for a while in leg stretch position. Now sit comfortably in Sukhasana. Kamar gardan sirsa rakhe. Now practice Kapolasakti Vikasak. Anguthasana ko bandh kijiye.
लिप्स को सर्कल बनाते हुए काफी मुद्रा बना, सब एयर फ्रॉम माउथ, माउथ से सांस को उसी अंदर, माउथ बंद करी, गाल को खुला, चीज को छाती पर लगाए और एयर को अंदर घुमाए, जिस तरह पानी अंदर लेके कुलकुचा करते हैं, नाक बंद करके एयर को अंदर घुमाए, जिस तरह पानी अंदर लेके कुलकुचा करते हैं, रिलीज द हैंड्स, गर्दन से लगे एक्सहेल टू द नोज, नाक से धीरे धीरे सांस छोड़िए, कर्ण शक्ति विकास का हेड हैंड सन्मुख की मुद्रा हाथ लिया, फेस के सामने लाए, रिंग और स्मॉल फिंगर लिप्स के ऊपर नीचे, मिडिल फिंगर नाक के ऊपर, इंडेक्स आंखों के ऊपर, अंगूठा कान के ऊपर, पोजीशन लेने के बाद माउथ से सांस भरिए, सक एयर फ्रॉम माउथ, माउथ को उंगलियों से बंद करके गाल खुलाए, नाक बंद कीजिए, आंखें बंद कीजिए और कार को लास्ट में बंद करिए, चीन को छाती पर लगा और होल्ड करिए, थोड़ी समय रुकिए, गर्दन सीधा, एक्सहेल थ्रू नोज, हाथ नीचे ला, आंखें बंद, श्वास की गति पर ध्यान, श्वास प्रश्वास की गति को सामान्य अवस्था, आफ्टर ब्रीथिंग प्रैक्टिसेस नाउ वी गो टू द सम प्रैक्टिसेस कॉल्ड आसनस, मोर एफेक्टिव आसनस टू प्रिवेंट द कोरोना वायरस, सिट कंफर्टेबली, लेग स्ट्रेच पोजिशन, नाउ प्रैक्टिस कॉल्ड जानो शीर्षासन, दोनों लेग्स मिला आपस में स्थिति, कमर गर्दन सिलसिला रखें, राइट लेग घुटना से मुड़ते हुए पास मिला, प्लेस योर राइट हील ऑन योर पेरिनियल, लेफ्ट लेग शुड बी स्ट्रेट, हाथों को साइड में, कमर गर्दन सिलसिला रखें, श्वास ले धीरे धीरे, हाथों को साइड से उठाए ऊपर, bring it above the heart, stretch it up, exhale, left की ओर झुकिए, दायां हाथ से left को पकड़िए, बायां हाथ को पीठ पर रखें, धीरे धीरे कपाल को घुटना की ओर लेके जाए, go down as possible as can and hold the posture for a while called jano sirsasana, it is very useful practice for digestive system. Inhale, stretch, raise your hands above the heart, stretch up. Pura saans le, stretch the body. Aur kijiye upar. Exhale, dono haath ko tight karte hue, saans chhodte hue, dheere dheere dono haath ko niche le aaya. Release the right leg and relax for a while. Self complimentary kar, jano shirsasana, left leg fold kariye. Place your left heel on the peripheral region, right leg should be straight. श्वास ले धीरे धीरे दोनों हाथों को साइड से उठाए, ब्रिंग द दैट स्ट्रेस द बॉडी, एक्सहेल कमर से बेंड फॉरवर्ड फ्रॉम द कक्ष रीजन, लेफ्ट हैंड से राइट को पकड़िए, दायां हाथ पीछे, धीरे धीरे कपाल घुटना की ओर लेके जाए, होल्ड कीजिए, डोंट कॉम्प्रोमाइज विद द राइट नी, इट शुड बी स्ट्रेट, now inhale, sans le off, stress the body, kijiye upar, exhale, very slowly bring it down and release the left leg, relax for a while in leg stretch position.
Now practice called Ardha Matsyendra Asana. Specialized asana for the management of diabetes. Ardha Matsyendra Asana. Sthiti in Dandasana. Right leg fold करें, left जंघों के नीचे ला के रखें. Right leg fold, right leg placed under the left thigh. Second, left leg घुटना से मुड़े, right घुटना के right बाजू रखें, knee के पास right side में. Your left knee should be pointing upwards, so that your spine should be straight. सांस ले धीरे-धीरे दाहिना हाथ सीधा उठाए ऊपर. Stretch it above the head, then slowly turn the body, spinal twist, left side. ये कोहनी को घुटना के बाजू लेके आए लेफ्ट साइड में, और ये हाथ को सीधा लेके पैर नीचे तक ले जाए, और लेफ्ट हैंड को फोल्ड करके पीठ रखिए, लेफ्ट तरफ से पूरा ट्विस्ट करें और फोल्ड करिए. सिट कंफर्टेबली इन दिस आसन कॉल्ड अर्ध मत्स्यासन. वेरी पावरफुल एंड स्पेशल आसना फॉर द मैनेजमेंट ऑफ diabetes. It is very beneficial practice for constipation and digestion. It gives beautiful spinal twist. It brings flexibility on the spine. Gives beautiful massaging effect on the lower abdominal muscles. It gives beautiful expansion effect on the chest. Slowly turn the body. Inhale, raise right hand, dahina haath. Straight upar uthaye, stretch. Exhale, release the right hand. Release the left leg, then slowly release the right leg. And relax for a while in leg stretch position. Self complimentary left hand side. Three. In dandasana. लेफ्ट लेग फोल्ड करें, राइट नहीं तो वहीं नीचे ले आए. सुधा बैठे, राइट लेग को फोल्ड करें, लेफ्ट घुटने के बाद ठीक रखिए. योर राइट नी शुड पॉइंटिंग अपवर्ड्स. दाहिना हाथ पीछे, श्वास लें, लेफ्ट हैंड स्ट्रेट ऊपर उठा, स्ट्रेस द बॉडी. सांस छोड़ते ट्विस्ट राइट साइड, सांस छोड़िए. कोई घुटने के बाद में हाथ पूरा पैर नीचे लेके आए, राइट हैंड को फोल्ड करके पीठ पे रखिए, राइट तरफ से ट्विस्ट करके पीछे मुड़कर लेके लुक बैक. योर बोथ द शोल्डर नीज एंड लेग्स राइट फीट शुड वन स्ट्रेट लाइन. 30 सेकेंड्स होल्ड कीजिए. स्पेशलाइज आसन फॉर द मैनेजमेंट ऑफ डायबिटीज. मिनिमम 30 सेकेंड्स होल्ड कीजिए इस पोजिशन में. Slowly turn inhale, raise the left hand above the head, exhale, release the left hand, right leg, then slowly release the left leg, relax for a while in leg stretch position. Durlesh Mila Pasya practice called Paschimottana Asana called Postural Repose of Durlesh Mila at the side mein cover gardan sir sada rakhe swas lete hue dono haath ko side se uthaye upar chutaye se samantar breathe above the head stress the body exhale bend forward catch hold the big toes by the respective hands then slowly go down as possible as can try to touch the elbows on the ground पेट को लेके थाइस पर रखिए
कपाल गुलाय के घुटना के आगे रखे, एक सांस ले, बड़ी पेट जाओ, पंच षडई स्ट्रेच, सप्त एक्सहेल, अष्ट रिलीज द हैंड्स, लैक्स एंड लैक्स प्रवाइन इन लैक्स पेज पोजिशन। कॉम्प्लीमेंट्री आसन कड़ उष्ट्रासन सिट कंफर्टेबल इन वज्रासन, दोनों लेग्स घुटना से मुड़ते हुए वज्रासन में बैठिए। नाउ स्टैंड बाय द नीज, घुटना पर खड़े रहिए, हाथ को थाइस रखिए, सांस ले, हाथ को सामने से उठाए, ऊपर स्ट्रेच जाओ, कमर से पीछे की ओर जाए, हाथ को एड़ी ऊपर लाए, हेड पूरी तरह से पीछे हैंग करिए। इसी पोजीशन में नर्मदा गति के साथ रुके, लंबा गहरा सांस ले, छोड़ते हुए चांट उकार, फील द वाइब्रेशन इन थ्रू रीजन, ये ओ इनहेल ऑफ सिडिन वज्रासन, रिलीज राइट लेग, वेरी स्लो रिलीज द लेफ्ट लेग, रिलैक्स प्रवाइन इन लेग स्ट्रेच पोजिशन। नेक्स्ट प्रैक्टिस करो मलासन, जिनको घुटना में तकलीफ हो, कमर में तकलीफ हो, यह अभ्यास ना करें। जिन्हें घुटना और कमर में तकलीफ हो, दोनों लेग्स मिला के एंकल रोटेशन 10-10 बार अभ्यास करिए। रोटेट योर एंकल्स 10-10 राउंड्स, अदर्स दोनों लेग्स घुटना से मुड़ते हुए पास मिलाए और दोनों लेग्स के अंदर गैप रखिए एक हाथ के और दोनों लेग्स के ऊपर बैठिए। दोनों एड़िया अंदर की ओर क्लोज आउटसाइड में, अभी श्वास अंदर लेते हुए हाथों को साइड से उठा, कमर से धीरे धीरे सामने की ओर झुकिए, दोनों घुटना दोनों बाजू में और धीरे धीरे नीचे की ओर जाए, हाथों को दोनों लेग्स के बाहर से पीछे की ओर लेके जाए, कपाल नीचे लगा, इनहेल अप स्ट्रेच, एक्सहेल, हाथों को साइड से चला, रिलीज द लेग्स एंड हैंड्स एंड लेग्स फॉर फायर। वन मोर प्रैक्टिस इन सिटिंग पोजिशन, दोनों लेग्स मिला हाथों को पीछे, श्वास लेते हुए कमर को मैक्सिमम ऊंचाई तक ऊपर उठा, पैरों को अंगुलियों नीचे लगा, हेड पूरी तरह से पीछे, होल्ड कीजिए थोड़ी समय, एंटायर बॉडी शुड गो ऑन स्ट्रेट लाइन। स्लोली बैक एंड रिलीज, रिलैक्स प्रेफायर इन लेग स्ट्रेच पोजिशन। नाउ लाइ डाउन द स्टमक, पेट के बल मिलेगी, रिलैक्स इन मकरासन,
ड्रिलेक्स मिलाए हाथ को सामने स्ट्रेच कीजिए, हाथ को लाए छाती के बगल पे, कपाल नीचे, लंबा और गहरा सांस ले, कपाल और छाती उठाए ऊपर, सूर्य भुजंगा आसमान, जिनको बैक पेन हाई ब्लड प्रेशर सर्वाइकल पेन हो इसी पोजिशन की है। अदर्स गो फॉर उग्र भुजंगा आसन, पैरों की उंगलियों को नीचे की तरफ से मुड़िए, टूस और हथेलियों पर पूरे बॉडी को हैंग कीजिए, रुका होल्ड द पोजिशन फॉर अ व्हाइल, पैरों की उंगलियां और हथेलियों पर पूरे शरीर को हैंग करिए, दिस इज कॉल्ड उग्र भुजंगा आसन। Exhale down, release and last in Mukhrasana. Now lie down the back in Savasana. More powerful practice, there are four more powerful practice in supine position starting from halasana. Jo halasana nahi kar payenge, they will practice ardhahalasana. Dono legs milaye aapas mein, haathon ko seedha piche le jao. Swaas andar lete hue, dheere dheere dono legs 45 degree niche uncha laaye, then bring it 90 degree. जिनको बैक पेन सर्वाइकल पेन हाई ब्लड प्रेशर हो इसी पोजीशन में दोनों लेग्स के टूस को पकड़ के रुकिए। यदि इस तरह से नहीं रुक सकते दोनों हाथों से लेग्स को पकड़ के इसी पोजीशन रुकिए, दो देर सफरिंग फ्रॉम बैक पेन सर्वाइकल पेन एंड हाई ब्लड प्रेशर। अदर्स हथेलियां साइड में लाए, पाम्स फेसिंग डाउनवर्ड्स, स्लोली रेज द हिप्स ऑफ, टेक द लेग्स बैक, try to touch the toes above the head of the ground, hold the position for a while, thode samay isi position rukiye, now bring the legs pretty round, slowly bring the hip down, legs 90 degree, hathliya suri tarah se piche le ja, straight, slowly bring the legs 45 degree, slowly bring it down, release and do savasana, keep legs apart, hands beside the body, totally collapse and your body. Complementary asana of halasana called chakrasana, again more effective practice chakrasana. Those are suffering from back pain, cervical pain, high blood pressure, heart problems, they should not practice chakrasana. They will practice called satubandhasana ya satubandhasana breathing. Durlex mila sabhi ko durlex mila ghutna se mudte hue paas kada. Now follow the instruction. Those are suffering from back pain, cervical pain, high blood pressure, they practice Chaturbandhasana stretch. Please follow the demonstration. In here off.
एक्सहेल बैक, इनहेल अप, सांस ले, एक्सहेल बैक, कंटिन्यू 8 राउंड्स मोर। अदर्स गो फॉर चक्रासन, दोनों हाथों से एंकल्स को पकड़िए, पकड़ के ठीक बराबर बाजू में रखिए और फिक्स रखिए, लेस इज द पोजिशन। अब हाथों को कंधे के ऊपर गर्दन के दोनों बाजू में कंध पट्टी के पास रखें, इज द पोजिशन ऑफ द पाम्स एंड लेस। दोनों को फिक्स करिए, चार पहिया की तरह बनाए और लंबा और गहरा सांस लेते हुए पूरे शरीर उठाए ऊपर चक्रासन, कम द फाइनल पोजिशन ऑफ चक्रासन एंड होल्ड द पोस्चर फॉर वाइल, थोड़े समय इसी पोजिशन रुकी। स्लोली बैक, शरीर को नीचे लाए, रिलीज द हैंड्स, रिलीज द लेग्स एंड डू शवासन। नॉर्मलाइजिंग द ब्रीथिंग रेट, श्वास प्रश्वास की गति को सामान्य अवस्था में लाए, प्रैक्टिस कर सर्वांगासन रिलैक्स मेरे आपस में, हथेलिया सीधा पिछलिया, दोज आर सफरिंग फ्रॉम बैक पेन, सर्वाइकल पेन, हाई ब्लड प्रेशर, दे शुड प्रैक्टिस सर्वांगासन, दे प्रैक्टिस लंबर स्टे, दोनों घुटना से बड़े हाथ को साइड बना दे, दोनों घुटना दाएं तरफ साइड ऑपोजिट साइड इन सेंटर द लैप, कंटिन्यू 8 राउंड्स लंबर स्ट्रेच विद इन प्रैक्टिस। अदर्स गो फॉर सर्वांगासन रिलैक्स मिला, हथेलियां पीछे, श्वास अंदर लेते हुए लेग्स 45 डिग्री कौन सा उठा, एकम दो 90 ला, हाथ को बगल पे, त्रिनी रेज योर हिप्स ऑफ टू द लेग्स बैक, हथेलियां कमर में सब उड़ दें, सर्वांगासन, द एंटायर बॉडी शुड बी स्ट्रेट फ्रॉम द नेक, होल्ड फॉर अ व्हाइल, bring the legs pretty round, hips down, legs 90 degree, hathliya piche, legs 45 degree, bring it down,
रिलीज एंड डू शवासन। Now relax for a while. Complementary asana of Sarvanga asana is called Matsyasana Dhruvayaksmira. Right leg को fold करके left जनरू के ऊपर लाए, left leg को fold करके right जनरू पर लाए called Padmasana. Padmasana बनने के बाद ये घुटना को नीचे लेके जाए, जिनका ये पद्मासन नहीं बन रहा है वो अर्ध पद्मासन बना, एक के ऊपर दूसरा कर फोल्ड रखिए। हाथों को कंधे के ऊपर लाए, कर्णपट्टी के पास रखे जिस तरह चक्रासन में रखे थे। बाय द सपोर्ट ऑफ द हैंड्स रेज द शोल्डर अप, कंधा उठाइए, टॉप ऑफ द हेड टच द ग्राउंड। Then take the hands front पे ले जाए, catch hold the toes, by the support of the hands release the head. Release your left leg. Slowly release right leg. And relax for a while in Savasana. One more practice called Pavanuktasana. Relax, Mira. सीधा पीछ लिया, श्वास लेते हुए दोनों लेग स्ट्रेट 90 डिग्री ला, घुटना से मुड़ी, हाथों को उंगलियां फंसा कर पकड़िए, थाइस को पेट पे दबाए, चीर को डाल के घुटना तले आए और की सर्वाइकल पेन में हेड नीचे रखिए। हेड नीचे लाए, हथेलियां पीछे, लेग्स 90 डिग्री, एक्सहेल स्लोली बैक एंड डू शवासन। प्रैक्टिस डीआरटी डीप रिलैक्सेशन टेक्निक, सभी शवासन में आ जाए और शवासन में रिलैक्स कीजिए, दोनों लेग से दूसरों से अलग अलग, हाथों को बगल पे ढिला सकते और खुली अवस्था में छोड़िए, आंखें बंद। बिफोर गोइंग टू प्रैक्टिस शवासन टेक ए ब्यूटीफुल संकल्प, I am healthy, I will be healthy in my entire life. Any positive thought, it should be short and singular. My immune power is very, very strong. My immunity is very, very strong. Rotate your consciousness to every parts of the body from the toes to the head. Become aware the toes, feel the relaxation on the soles, heels and ankle joints, become aware the calf muscles,
मींस थाइस बटक मसल्स हिप्स जॉइंट्स लोअर पार्ट्स ऑफ द बॉडी टोटल रिलैक्स. लंबा गहरा सांस लें, छोड़ते हुए चांट अकार लाउडली टुगेदर. इनहेल पूरा ध्यान अपना पेट पे लाएं, बिकम ओवर द चेस्ट. Transfer the arms, back muscles, and entire spine, lower back, middle back, and upper back. Relax your hands, fingertips. Relax your palms, both the side, wrist, arms. Elbow joints, biceps, shoulders, neck and throat. Middle parts of the body to relax. Inhale, while you exhale, chant Okar loudly and together. Inhale. ध्यान अपना फेस करा है, फेसल मसल्स, रिलैक्स द माउथ, लोअर अपर लिप्स, टीथ, टंग एंड अपर पैलेट ऑफ द माउथ, बिकम ओवर द नोज, लेफ्ट नॉस्ट्रल, राइट नॉस्ट्रल, एंटायर नोज. Become over your cheeks, ears. Now become over the eyes, eyebrows, eyeballs, eye cups, eyelids,
एंड योर आई साइड रिलैक्स योर फोरहेड बैक ऑफ द हेड टॉप ऑफ द हेड टूटा रिलैक्स Inhale while you exhale chant Bakar with mouth closed. Feel the vibrations around your head region. Inhale. Feel the resonant sound samvakar the entire head region. Now visualize the entire body from the toes to the head. Sampurna sharir ka hissa anubhav kijiye. लंबा गहरा सांस ले छोड़ते हुए चांट ओ मकार कंबाइंड टुगेदर इनहेल Feel the resonant sounds of Om Akar, the entire body and mind, from the toes to the head. Repeat once again, inhale. Next phase is called visualization. शरीर से मन को अलग कीजिए शरीर से मन को बाहर लाकर एक विराट सागर को विजुलाइज कीजिए विराट समुद्र को विजुलाइज कीजिए विजुलाइज ब्यूटीफुल वास्ट ओशन समुद्र में किनारे बैठकर आप समुद्र को देख रहे हैं अनुभव कीजिए विराट दूर दूर तक समुद्र के पानी को देखें समुद्र के पानी के लहरों को देखें समुद्र के गर्जनाहट को देखिए सुनिए दूर दूर तक समुद्र को देखें जैसे लगे कि समुद्र और के पानी और आकाश एक हो गया है पूरी ब्रह्मांड पानी पानी अनुभव कीजिए वास्टनेस विराट सागर विराट समुद्र को देखिए जहां पर लगे समुद्र और आकाश एक हो गया है एक्सपांड द विजुलाइजेशन मोर मोर Expand the awareness more and more. Just feel your expansion. You are completely merging with the ocean. You are becoming one with him. Experience the oneness. Experience the total silence. Hold the silence for a while to listen to the awareness.
slow and gently bring back the awareness inside the hall. Become aware the entire body from the toes to the head. Become aware your heartbeat, pulse and oxygen pulses. Become aware your respiration, breathing, inhalation, exhalation. Lumbar gara saans le, chhodte hue chant Om once. Feel the resonant sounds of Om, the entire body and mind. दोनों पैरों की अंगुलियों को घुमाए, लेग्स को घुमाए और एक दूसरे के नजदीक ला, हाथों को पास फैलाए, दाया हाथ पीछे ले जाए, लेफ्ट लेग ना से मुड़ते हुए धीरे राइट तरफ टर्न करके राइट बाजू में थोड़ी समय लगी slowly back to the sitting position. Sit comfortably. Namaskar mudra. Conclude the session with prayer. Sarve bhavanto sukhinaha. Sarve bhavanto sukhinaha. Sarve santuriramaya. Sarve santuriramaya. Sarve Bhadrani Pasyanto. Sarve Bhadrani Pasyanto. Ma Kasye Dukkha Bhagave. Ma Kasye Dukkha Bhagave. Om Shanti Shanti Shanti. Om Shanti Shanti Shanti. Hands back, hips hold right to the left palm, exhale down. Inhale off. Release the hands and drop the palms. Make a cup and cover the eyes. Hathariya kapal pe ghumaye, gaal pe ghumaye. Open the eyes. Few blinks, आंख को ब्लिंक करते हुए आंखें खुलिए, आज शाम को 6 बजे प्राणायाम और चित्त शुद्धि मेडिटेशन है 6 to 6:45 आज शाम को 6 बजे
प्राणायाम और चित्त शुद्धि मेडिटेशन है शाम को 6 से लेके 6:45 तक। कल सुबह ये प्रोग्राम लाइव नहीं होगा, परसों फिर सुबह होगा। आज शाम को 6 से 6:45 तक प्राणायाम और चित्त शुद्धि प्रोग्राम है, कल सुबह लाइव नहीं होगा। आप करना चाहें, अभी तक जितनी कार्यक्रम हो गया उसके वीडियो उपलब्ध है फेसबुक में, आप उसको खोल के रिपीट कर सकते हैं, या कल हमको अपना योगा सेंटर में, योगा केंद्र में कर्म योगा करना है, सफाई करना है, इसलिए जाना है, इसलिए कल कार्यक्रम सुबह के कार्यक्रम नहीं होगा। इवनिंग में फिर, कल इवनिंग में फिर हम मिलेंगे। तब तक आप सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और खुश रहिए। नमस्कार।